बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे जी। आज हम जिस गाड़ी की वीडियो बना रहे हैं वो है करोला। इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है, तो आप ये वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। जब आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो एक इसके सेल्फ स्टार्टर है, वो इंजन जो है क्रैंक नहीं करता। वो किस तरह से इसकी जो आवाज़ है वो जनरेट होती है, वो देखिएगा। ये देखें जी, ये इसके अंदर आवाज़ आ रही है जैसे इसका जो इंजन है वो क्रैंक जो घूम नहीं रहा, लेकिन जो इसका जो स्टार्टर है वो इसके अंदर जो है कोई ना कोई अब नॉर्मेलिटी है, जिसकी वजह से इसका जो इंजन है वो क्रैंक नहीं कर रहा है, घूम नहीं रहा। आपने ये देखा भी होगा, मैं बाहर से भी आपको दिखा देता हूँ। बंद करके दोबारा करो। अच्छा, ये हमने जो इसका गाड़ी का सलफ जो है स्टार्टर मोटर को रिमूव कर लिया है, और रिमूव करने के बाद हम इसे अंदर से खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या प्रॉब्लम्स हैं। ये